हिचकी को फ़ौरन बंद करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हिचकी बाज़ औक़ात अज़ियत का बायस बन जाती है। जब किसी तरह भी हिचकी बंद ना होती हो तो पंसार स्टोर से उम्दा किस्म की नक चिकनी लेकर उसे बारीक पीस लें और शीशे के जार में महफूज रखें। हिचकी के मरीज़ को बवक्त ज़रूरत थोड़ी सी सूंघा दें। लगातार 2-4 छींकें आकर हिचकी बंद हो जाएगी। आजमाइश शर्त है।